हेलो गाइस, ये पागल है। ये किसी मंदिर पे आई प्रसाद चढ़ाने हैं। अब ये भंडारा खाने के लिए बोल रहे, मुझसे कह रही भंडारा खिला दो। ये खाएगी भंडारा। अब तो ये हाग के आई हाग के अब कह रही मैं भंडारा खाऊंगी। कितना खाती कितना हकती है ये। और क्या मैं पागल हूँ। तुझे फ्रेंड करूँ या फ्रैंक करूँ? चल साइड को हो जा। चोरी हो जाएंगे चप्पल जूते। थोड़ा साइड को होके निकालो। हे तू कितना खाती कितना हकती है रे। नीता कुछ है कि तू हाथ खोपसा खा ले। हाथ खोपसा हाथ भात खाएगी तू। हाथ भात